हाय गाइस, नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम दोस्तों। वी पांडे ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ एवं मस्त होंगे। दोस्तों, हम बताएं कि आज हमारे पास एक वीडियो है कि काफ़ी सारे वीडियो में फ्रेंड लोगों का कमेंट आया था कि सर आप कौन सा काम करते हो, थोड़ा सा अपने काम के बारे में बताओ। तो दोस्तों, हम जो काम करते हैं उसका एक फाइनली छोटा सा वीडियो है 2 मिनट का। तो वो आप सबको मैं वीडियो में दिखा देता हूँ कि मैं किस तरीके से अपने टेलीकॉम में जॉब करता हूँ और ऑप्टिकल फाइबर संबंधित और 10G 1G जो एसएफटी होते हैं और जो लैपटॉप में और ओसा पावर मीटर जो लगा के चेक करते हैं चैनल, जो जैसे हमारे बहुत सारे फ्रेंड मतलब टेलीकॉम में हैं, हमारे साथ के हैं, दूसरे सर्कलों में काम करते हैं, तो उन लोगों को शायद पता है। तो मैं जो है दोस्तों उस संबंध में चलो मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ, आप सबको वीडियो में करके दिखाता हूँ। जो हमारे साथ है पुराने कंपनी के मतलब आदमी है, उमेश नाम है, जो अपने यूपी से बिलोंग करते हैं। तो वो किस तरीके से बना रहे हैं आप सबको मैं वीडियो में दिखा सकता हूँ। जो हम लोग ऑप्टिकल पावर मीटर जिसमें हम फाइबर का फ्रीक्वेंसी और पावर लेवल चेक करते हैं, तो आप सबको मैं दिखाता हूँ वीडियो में। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप सब वीडियो में देख लीजिए, ये है NPT 1200, जो कि दोस्तों NPT 1200 ECI कंपनी का मक्स है, और जो कि अमेरिका और इजराइल में दोनों देश मिल के ये मक्स बनाए हैं। कॉस्टली बहुत सस्ता पड़ता है, और इंडिया में किसी भी कंपनी का आप टेलीकॉम कंपनी अपने डिवाइस को यूज करते हैं, काफ़ी कॉस्टली बहुत महंगा पड़ता है। दोस्तों, आप सब देखिए, ये है मक्स NPT मक्स है। देखिए, ये एक छोटा सा स्टील का लगा हुआ है ना जो दिख रहा है, ये इसको बोलते हैं SFP, और ट्रांस में पेच कोड लगा हुआ है, जो कि हमारे उमेश भाई हैं, देखो पावर मीटर में लगा के चेक कर रहे हैं। शायद काम नहीं कर रहा है, पावर मीटर खराब है। जो कि पावर मीटर में पेच कोड के जो चेक करते हैं फ्रीक्वेंसी 1550 पे, 1550, 1050 और 1150, ये हमारे अलग अलग फाइबर चेक करने की तो चेक करने के बाद फ्रीक्वेंसी लेवल होता है। तो दोस्तों, आप सब देख सकते हो वीडियो में। जो दूसरा है एकदम पावर मीटर एकदम प्रॉपर्ली ओके है। आप सब वीडियो में देखिए उमेश जी इसको ब्रश से अच्छे से IP लगा के क्लीन कर दे रहे हैं, ताकि हमारा जो आगे का कैप है डस्ट की वजह से काम नहीं कर रहा है, तो पावर मीटर हमारा प्रॉपर्ली ओके हो जाएगा। तो आपको दोस्तों मैं दिखाऊं कि अपने रूम पे ही AC कन्वर्टर और DC कन्वर्टर पूरा रूम पे ही बना रखे हैं। सेटअप पूरा मतलब देखिए, ये हमारा ओसा है, ऑप्टिकल पावर मीटर का ओसा, मतलब ओसा इसको बोलते हैं। इसमें हम सारे चैनल एक साथ में ही चेक कर लेते हैं दोस्तों। मतलब जो पावर मीटर में एक एक करके चेक करेंगे किसका पावर कम है किसका ज़्यादा है, इसमें एक ही बार में चेक हो जाता है। तो दोस्तों, आप सब देख सकते हो, ये हमारा है रेक्टिफायर। ये हमारा रेक्टिफायर है जो कि SMPS में लगता है। तो SMPS से डायरेक्ट AC DC कन्वर्टर से हम लोग अपने रूम पे पूरा सेटिंग जुगाड़ बना लिए, ताकि मक्स को रेडी करके हम साइड तक ले आ सके प्रॉपर ओके। ताकि साइड पे ले जाने का अगर किसी मक्स में प्रॉब्लम आ गया तो हम काम नहीं कर पाते, फिर हमारा ट्रेवलिंग बेकार चला जाता है। देखिए, मक्स में लैपटॉप में मक्स भी पूरा प्रॉपर लॉगिंग हो गया है। इसमें देखिए 0.12 का ट्रांस कर रहा है, देखिए -2.4, ये हमारा ट्रांस है SFP का। तो दोस्तों, मेरा वीडियो अगर आप सबको अच्छा लगे तो शेयर एंड सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग।